बिल्लू अपने बच्चे के साथ साइकिल चला रहा था। अचानक वो गिर गया और सीधे हॉस्पिटल पहुंचा। डॉक्टर ने कहा, इलाज के लिए पैसे लाओ वरना कुछ नहीं कर पाएंगे। मासूम बच्चा दौड़ पड़ा, रास्ते में गंडासा उठाया, कौवे को मारा और उसके खून से आइसक्रीम बना डाली। लोगों को आइसक्रीम बेच बेच कर पैसे इकट्ठा किए और भागा पापा के पास हेल्थ किट लेकर। एक टीचर ने बच्चा देखा और शक होने पर पुलिस को बुला लिया। पुलिस आई और मासूम को गिरफ्तार कर लिया। बिल्लू ने जब देखा कि उसका बेटा जेल में है तो बस रोता रह गया, बिना कुछ कहे। क्या पापा के लिए किया गया ये बलिदान गुनाह है? एक लायक बच्चे के इंसाफ के लिए